ज़्यादातर इंडियन हाउसहोल्ड्स में इस प्लांट को अजवाइन प्लांट के नाम से जाना जाता है, जिसका कारण है इसकी पत्तियों में मौजूद अजवाइन के जैसा अरोमा। हालांकि ये सेमी सक्युलेंट हर्ब है जो कि बहुत सारी डिजीज़ेज़ में ट्रेडिशनली यूज़ की जाती है। इस हर्ब में बहुत बड़ी मात्रा में एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो कि इसे एक अच्छा इम्यून सिस्टम बूस्टर बनाता है, और इसमें विटामिन ए और सी बहुत प्रचुर मात्रा में होते हैं जो आपकी आंखों की रोशनी के लिए और